क्या आप जानते हैं कि सर्दियों में खांसी बार बार क्यों हो जाती है? ठंडी हवा, ठंडा पानी और कमज़ोर इम्यूनिटी इसकी सबसे बड़ी वजह होती है। इम्यूनिटी कम होने से गले में खराश, लगातार खांसी, सीने में जकड़न और बार बार बीमार पड़ने की समस्या हो सकती है। लेकिन इससे बचाव बहुत आसान है। सर्दियों में गुनगुना पानी पिएं, अदरक और तुलसी की चाय लें और ठंडी चीज़ों से परहेज़ करें। साथ ही धूल और ठंडी हवा से गला ढक कर रखें। और इसी तरह की वीडियोज़ के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना और हमें फॉलो करना ना भूलें। जय हिंद।